अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन व हज़रात, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और आपसे मुखातिब है डॉक्टर आबिद नवाज़। नादरीन, आज मैं जिस मर्ज़ के बारे में गुफ्तगू करूँगा वो है काली खांसी यानी हुपिंग कफ। और ये मर्ज़ जो है नादरीन, इसकी इब्तदा नज़ला और ज़ुकाम से होती है। मरीज़ को छींकें आती हैं, नाक से पतला पानी बहता है और हत्ता कि आँखों से भी पानी बहना शुरू हो जाता है। मरीज़ को गले में ख़राश होती है और खांसी खुश्क किस्म की होती है। मरीज़ को सर में दर्द होता है, सीना खिंचा हुआ और बंधा हुआ या कसा हुआ महसूस होता है और रात के वक्त मरीज़ को बुखार हो जाता है जो कि 2-3 घंटे तक रहता है। बाद में तशन्नुज के साथ खांसी दौरे से उठती है। तशन्नुज यानी मरीज़ को झटके महसूस होते हैं और हुक की आवाज़ निकलती है, जिसकी बिना पर अंग्रेज़ी में इसे हुपिंग कफ कहते हैं। इसमें सांस रुकता है। नादरीन, मरीज़ का चेहरा सुर्ख हो जाता है और बसा औक़ात चेहरा और गर्दन सूज जाते हैं और नीले पड़ जाते हैं। आँखें भी बाहर को निकली होती हैं और इनसे आंसू बहते हैं। ये दौरा 1 से 5 मिनट तक रहता है। 1 से 5 मिनट तक दौरे के इख्तिताम पर क़ै हो जाती है, यानी मरीज़ को उल्टी आ जाती है और उस क़ै में ख़ुराक और बलगम वग़ैरह ख़ारिज होती है और दौरा ख़त्म हो जाता है। ये आरिज़ा बिलअमूम 5 या 6 हफ़्ते तक जारी रहता है। तो नाज़रीन, ये तो थी काली खांसी की अलामात, और अब हम इस मर्ज़ के लिए चंद दवाएं तजवीज़ करते हैं। तो सबसे पहले मैग्नीशिया फास। तशन्नुजी काली खांसी में ये दवा तीर बहदफ काम करती है, यानी ऐसा तीर जो ठीक निशाने पे लगता है, और ये बहुत ही मुफीद दवा होती है और इस दवा को इस मर्ज़ के लिए जारी रखना चाहिए। उसके बाद नाज़रीन, दूसरी दवा है कलकेरिया फॉस। कलकेरिया फॉस मरीज़ अगर कमज़ोर हो और अगर बच्चों में ऐसा मर्ज़ हो कि जिसमें बच्चा दांत निकाल रहा हो, यानी उसके नए दांत आ रहे हों और काली खांसी मुज़म्मन सूरत इख्तियार कर गई हो, यानी ज़िद्दी हो गई हो, पुरानी हो गई हो और बलगम अंडे की सफ़ेदी की तरह ख़ारिज होती हो, तो ये दवा बहुत ही काम आती है। जबकि मैग्नीशिया फास से आराम ना आया हो तो ये दवा बहुत मुफीद है। इसके अलावा नाज़रीन, काली फास ये एक ऐसी दवा है कि अगर मरीज़ को खांसी का दौरा बार बार आता हो और मरीज़ थकावट महसूस करता हो तो उसे काली फास दवा दी जानी चाहिए। उसके बाद काली म्योर। ज़ुबान पर अगर सफ़ेद रंग की तय जमी हुई हो, बलगम सफ़ेद रंग की गाढ़ी ख़ारिज होती हो, खांसी दौरे से आती हो, तो ये दवा बहुत ही मुफीद है। नेक्स्ट मेडिसिन है नेट्रम म्योर। नाज़रीन, अगर मरीज़ को खांसी उठती हो, बलगम सफ़ेद रंग की और रक़ीक़ ख़ारिज होती हो, यानी गाढ़ी, और आँखों से आंसू जारी हो जाते हों, तो नेट्रम म्योर दवा बेहतरीन है। और आखिर में फेरम फॉस। अगर मरीज़ खांसते खांसते क़ै कर दे और क़ै में खून आने लग जाए, यानी उल्टी में खून भी शामिल हो और मरीज़ को बुखार भी हो जाए, तो इस दवा का इस्तेमाल इंतहाई कारगर होता है। नाज़रीन, ये तो थी अलामात और दवाएं काली खांसी के मर्ज़ के लिए। अब इसके लिए हम चंद हिदायत पर भी गौर कर लेते हैं कि मरीज़ के लिए कौन सी
چیزیں جو ہیں وہ فائدہ مند ہیں۔ تو مریض کو غذا زود ہضم دینی چاہیے، یعنی جلد ہضم ہونے والی دوا، اور مقوی دیں، یعنی طاقت والی غذا دیں جس سے مریض کی طاقت بحال رہے، اور تازہ ہوا مریض کو کھانی چاہیے، تھوڑی بہت ورزش بھی کرنی چاہیے، اور الفی کے بیجوں کی چائے اگر بنا کر پی جائے تو مریض کے لیے بہت مفید ہوگی۔ اس کے علاوہ عربی گوند پانی میں حل کر کے پینا بھی اس مرض کے لیے مفید ہوتا ہے، اور مریض کو ہر قسم کی بے چینی اور فکر سے بچانا چاہیے۔ یہ اس مرض کے لیے خاص احتیاطیں ہیں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا یہ لیکچر اختتام کو پہنچتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ لیکچر پسند آیا ہوگا، اور آپ ہمارے اس لیکچر کو پسند کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب بھی کریں گے، تاکہ ہم آپ کی زندگی میں اسی طرح اچھی ویڈیوز شامل کرتے رہیں۔ تو ناظرین، حیات و صحت رہی، تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔